अस्सलाम वालेकुम जी। वेखो पंजाब चैनल ते जी आन जी, जिउंदे वसदे रहो। अल्लाह पाक तुहानू बचाए सब बीमारियां मुसीबतां तकलीफां तो खुशियां दे तो खुशियां वंडन की तौफीक अता फरमाए। लो जी, अज का नुस्खा ये वे कि मौसम तुहानू पता है बदल रहा है, सर्दियाँ आ रही ने, गर्मी जी समझो कि निकल गई है। हुण उंज भी बाहर मौसम ऐसा होया है कि कल का कि बारिश का नाले उहदे नाल तुहानू पता है कि कल इन्ना मीह पिया ना कि चंद्रा भी बहुत पिया, जिहदी वजह तो मौसम यकदम ही बदल गया कि हुण रात में लोगों ने कंबल शंबल कढ़ ले ने। तो उहदे नाल जदों मौसम चेंज हुंदा तो फिर तुहानू पता है कि नज़ला ज़ुकाम किस तरह लगता है, खंघ भी शुरू हो जाती। तो नज़ले ज़ुकाम वास्ते लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं कि ये बारे कोई आसान जिहा टोटका दिओ। जदों ज़ुकाम लगता है ना, एक दो दिन नक चों इन्ना ज़्यादा पानी आउंदा है ना कि बंदा वो साफ कर कर के ना तो वह परेशान हो जाता है। किते नमाज़ पढ़न जोगा नहीं, जो मूँह थले करना तो पानी निकलना शुरू हो जाता है। किते बंदा गल नहीं कर सकता, किसी महफल च नहीं बह सकता जी, कि बार बार साफ़ करना पैंदा। फिर वो साफ़ कर करके बार बार कपड़े नाल जो तुसीं करदे हो तो यह चीज़ां जिहड़ी नक दियां ये छिलियां जांदियां ने। ठीक है, तो वह तुहानू आसान टोटका दे लगा, तुहाडे नक चों पानी जिहड़ा बहिंदा है ना वो उस वेले फौरी इंशाअल्लाह रुक जाएगा। करना की है, सरों का तेल है, ठीक है, इनू तुसीं अपनी हथेली ते पाना, तली ते जो पा लिया ना तो इस तरह तुसीं उंगल डोबनी विच, डोब के तो इस तरह नक दे उत्ते इस तरह चढ़ा के ना विच, तो जिवें साह नहीं खिंचीदा पिछे नूं दोवां पासे, तुसीं नक च पा के ना तो वह तां उहनूं साह खिंचना इस तरह करना है। ठीक है, वो जिहड़ी वाशना ना तेल की जिहड़ी तां चढ़ेगी ना तो तुहाडा जिहड़ा नक चों पानी है ना ये नहीं बहेगा, थल्ले नहीं आउण लगा फिर। ठीक है, आसान टोटका तुसीं करके वेखो, बहुत तुहानू फायदा होएगा। तो इस तरह सानू मुहब्बतां देंदे रहो ताकि इस तरह दियां सादा जिहड़ियां वीडियो, सादा टोटके टूणे जिहड़े पिंडां थावां लोग अक्सर पिंडां ही करते रहिंदे ने, वो तुहाडे तक लिआउंदे रहिए। तो दिओ इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखो, रब रखा।